पिछले 2 महीने से ये जो पार्ट है ना काफ़ी ज़्यादा मतलब इसमें कुछ नज़र से खींची हुई है और कभी कभी मैं सोचता हूँ बहुत हेवीनेस होती है बट फिर जब कुछ टाइम बाद ठीक हो जाता है मुझे 2 महीने से ऐसे शायद मुझे कुछ नस खींची हुई है और मुझे काफ़ी हेवीनेस दिखती है और आलस भी हुआ है बाकी एवरीथिंग इज फाइन बट ये इतना ही था मेरा समझ। अच्छा, कितने टाइम से? चलो यूजुअली घर पे सेव करता हूँ हाँ। तो मैं जैसे सूर्य के साथ एक पॉइंट पे आया जैसे घर पूरा खींच जाता है तब जैसे ऊपर करने में खींचता है कि नीचे करने में? मतलब खिंचा ही हुआ है सर अच्छा, नीचे से से खिंचा हुआ है इस और हाँ अच्छा ये एक्चुअली पूरा ही है मुझे फील तो पूरा अभी महसूस हो रहा है आपको? हाँ खिंचाव है खींचा महसूस होता है ऑल द टाइम? हाँ अभी तो हो रहा है मतलब पिछले बार नहीं हुआ पेन होता है? इसमें? नहीं इसमें कुछ नहीं होता है? नहीं इसमें? नहीं इसमें? नहीं इसमें? नहीं हाँ इसमें? नहीं इसमें? नहीं इसमें? नहीं गर्दन का ही है, थोड़ा स्टिफनेस है और कुछ नहीं है। पूरा एक्चुअली यहाँ तक है दर्द है फुल सर्वाइकल स्पाइन, सर्वाइकल बोलते हैं इसको। काफ़ी टाइम से हमें 2 महीना हो गया सीधा ले जाइए। छोड़ो। उस तरफ देखकर उल्टा ले जाइए। बैठ जाइए।